गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज सुबह सुबह मैं चल दिया जिम। रास्ते की कंडीशन तो पूरी A1 हो रखी थी। मैं अभी रास्ते से जा ही रहा था, तभी मुझे रास्ते में बीच सड़क में बैठा हुआ एक छोटा सा पपी मिला। फिर मैंने इसे उठाकर साइड में कर दिया ताकि ये किसी बाइक के टायर के नीचे ना जाए। मैं पहुंच गया जिम और जिम में अपनी एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दिया। आज हमारे गुड्डू भैया काफी ज्यादा हैवी वर्कआउट कर रहे थे। इन्होंने तो मशीन की पूरी जगह ही भर दी थी, लेकिन जिम का एक बंदा अपनी ही दुनिया में खोया था। मुझसे शादी करेगी या नहीं करेगी? मैं तेरे से लास्ट बार पूछ रहा हूँ, करेगी या नहीं करेगी? फिर इस भाई को बाबू सोना की दुनिया से बाहर निकालकर हम चल दिए पार्टी करने। हम जा ही रहे थे तभी गुड्डू भैया अपनी कलाबाजियां दिखाने लग गए। आजकल हमारे यहाँ काफी ज्यादा चोरियां हो रही हैं, जिसके चलते यहाँ पर लोग आंदोलन कर रहे थे। फिर खा पी कर हम चल दिए घर, और घर पहुंचने में काफी ज्यादा लेट हो चुका था। फिर घर पहुंचते ही सुनी मम्मी की गालियां। और मिलते हैं आपको अगले व्लॉग में।